And before we move on, I would also like to have on stage our very special guest. She is a multi-talented personality. She's done over 65 plus films in multi languages, and she has also been awarded by the governor of Maharashtra last week because she supports the cause of women empowerment through her movies. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause for Paarthi Hegde ji. All right, so these gorgeous ladies are here with me, but I would also like to call on the stage the friends, the supporters, the people behind these two gorgeous ladies becoming digital sensations, because bina team ke to kuch nahi ho pata, right? So let's have on stage these young and talented creators. I call them content creators. They are digital stars. Team Damn Fam and Adnan Sheikh and all the friends of Aashna and Khushi to please join me here on the stage, ladies and gentlemen. You see them on the internet, you see them on TikTok, on YouTube, on Instagram, everywhere. These guys are all over. Ek baar zordar taaliyan in sab ke liye, kyunki inhone jo internet pe dhamal machaya hai sabne, huh? Pura India, pura world in sabko dekhta hai. So can we have all the friends? Please ask them to join us. Take the names. Bina naam liye wo nahi aane wale hain. Clyde and Mihir, please come here. Mihir and Clyde, please join us. ईशा प्लीज जॉइन अस. शर्माओ मत, इंटरनेट पे तो बड़ी बड़ी वीडियोस बनाते हो. आई हर्ड यू गाइज मेक वीडियोस इन 3 to 5 सेकंड्स. आई थिंक दैट्स द फास्टेस्ट टाइम वीडियो ना 15, बट यू टेक लाइक प्रेप टाइम बहुत कम होता है, लाइक 3 to 5 सेकंड्स, 10 सेकंड्स. यू जस्ट क्रिएट एन आइडिया एंड यू मेक अ वीडियो. इट्स ऑलवेज अ ग्रेट फीलिंग व्हेन द क्रिएशन इज ऑन स्क्रीन एंड द क्रिएशन इज योर क्रिएशन, देन इट इज मोर फन. थैंक यू. सो गोलकेरी इज अ वेरी cute concept, cute movie about relationships, parents and youngsters who have a lot of mixed feelings when they just are about to get engaged and from engagement to marriage. And it's a wonderful concept which the whole team of Parthiv Gohil and Mansi Gohil has worked on. It's a beautiful story, and in the story we have a very cute peppy number called as Sohni Gujarat Ni, and this song has been sung and featured by the only Mika Singh, and Aashna Hegde and Khushi Hegde has got to perform in it. So I feel very lucky that they are part of this song, and it's a wonderful team effort that they have done. Thank you so much. Wonderful. So would you tell us more about the movie? Tell me about the films, the Gujarati films that we all are looking forward to see. The film's name is Godkeri, as she said, and it stars Malhar and Mansi, who are amazing actors. And Aashna and I are so thankful that we got to be in the song with them and like just dance with them, and it was a great time. Wonderful. तो गाने का वीडियो तो बहुत जल्द आउट होने वाला है, which has both of you gorgeous ladies. But tell me, how was it shooting with Mika Singh? It was unreal, actually. The way that he is so grounded and humble was something that stood apart, and he was very helpful. He kept checking in if we were okay, and yeah, it was a very good time shooting with him. वंडरफुल. सो अब जो तुम्हारे सब ये दोस्त आए हैं तुम्हारे यहाँ पे आसपास, तुम्हारी टीम है जो इंटरनेट पे धमाका करती है, आई वॉन्ट टू नो वन वर्ड फ्रॉम यू गाइज ईच विच इज यूनिक अबाउट बोथ दीज गर्ल्स. ठीक है, पर तुम एक दूसरे का आंसर कॉपी नहीं कर सकते. हाँ, ओके, विल गो दिस वे. कम. Beautiful. The best. How well they complement each other. That's a sentence, but we take it. Let's give it sentence. Let's have one word. One word. Tall. ठीक है, इसको यूनिक बोलना था तो उसने अपनी तरफ से बोल दिया. ओके, लेट्स गो दिस वे. या योर नेम एंड वन एडजेक्टिव फॉर बोथ ऑफ देम. हाय, माय नेम इज संकेत मेहता. उन सब ने सब खत्म कर दिए. सोच लो, सोच लो. बचाओ. से एवरीथिंग. हार्ड वर्किंग, ब्यूटीफुल. या टॉल. नो पास. माय नेम इज अनिल शर्मा एंड देयर पर्सनालिटी इज अमेजिंग. So personal. Very good.
Me, Rio, but both of them are very different but same at the same time. I've been seeing your content for a long time now. And I think they are very different, but they complement each other very well. Don't like. जैसा कि आपने पूछा कि मुझे 50 साल हो चुके हैं, ये बात तो पूरी सही है कि 50 साल हो चुके हैं और मैंने कई सिंगरों के मैं पर्सनल पीआरओ भी रहा हूं और आज मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि आज 2020 का ज़माना है और ये 2020 का ज़माना में अगर खुशियां ना मिले तो बात अधूरी रह जाती है। और ये जो गोल कैरी है जिसको स्वीट अचार बोलते हैं, यह आने वाले कल का स्वीट अचार है। मुझे लगता है हाई क्लास से लेके सुपर क्लास तक के हर कोई इसको लाइक करेगा। बेस्ट ऑफ लक, बोथ ऑफ यू। हमने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ होगा कि हमें मीका सिंह एंड इतनी ग्रेट कास्ट के साथ काम करने मिलेगा, विच इज़ अ वेरी बिग अपॉर्चुनिटी फॉर अस एंड हम बहुत ग्रेटफुल हैं कि हमें ये चांस मिला। ये खुशी का भी फर्स्ट म्यूजिक वीडियो है, सो आई एम वेरी हैप्पी कि मुझे इसके साथ भी काम करने मिल रहा है ऑन हर फर्स्ट प्रोजेक्ट। मैं सो एक्साइटेड, देयर आर सो मेनी पीपल हु हैव कम आउट टू सपोर्ट अस, मैं सो थैंकफुल, सो ग्रेटफुल फॉर एवरीथिंग। Actually, they were friends with my mom and they wanted two sisters or two people that looked very similar to play the part and हमें बहुत लोग बोलते हैं कि हम बहुत similar दिखते हैं, इसी reason से हमें pitch किया गया और उन्हें हमारा काम पसंद आया, हमारा profile पसंद आया, इसीलिए उन्होंने हमें choose किया। Present the day of the shoot, but like even before the shoot and like when we were shooting, she was constantly messaging us, on call with us, making sure everything was okay. She was giving us like, you know, little tips that we could, that's useful for like the shoot. So she was a very big help. उन्होंने तो हमको good work या good job भी बोलते तो बहुत बड़ी compliment होती, but उन्होंने actually हमको बोला कि उनको हमारा काम पसंद आया और उनको लगा कि हम काफ़ी हार्ड वर्किंग हैं। सो इट वॉज अ वेरी एक्साइटिंग फीलिंग टू हियर दोज थिंग्स फ्रॉम हिम एंड ही इज सो हम्बल, ही यूज्ड टू कम टू अस लाइक यू नो बिटवीन शॉट्स एंड से लाइक यू नो यू आर लाइक डूइंग अ गुड जॉब एंड लाइक चेक इन ऑन अस एंड इट वाज जस्ट वेरी अमेजिंग टू वर्क विद हिम। फन एक्सपीरियंस बिकॉज बींग ऑन सेट इट सेल्फ मेरे को बहुत मज़ा आता है, बट वन मेमरी आई हैव इज हमारी जो आउटफिट थी इन द म्यूजिक वीडियो वॉज वेरी, कैसे बोलूँ मैं, हमें बहुत प्रॉब्लमेटिक आउटफिट मिला था, बट येस बाई द एंड ऑफ द शूट हमारे पूरे बॉडी पे स्क्रैचेज मार्क्स ये वो सब था, बट इट वॉज वर्थ इट। आप देखोगे वीडियो में, वो बहुत डेफिनेटली। आई थिंक वन थिंग दैट आई कैन रिमेंबर इज शूटिंग दोज डांस स्टेप्स एट 3 इन द मॉर्निंग, या एंड वी वर सो टायर्ड, बट लाइक यू नो वंस यू गेट इन फ्रंट ऑफ द कैमरा लाइक योर मूड चेंजेस एंड इट वॉज लाइक सो न्यू टू लाइक बोथ ऑफ अस टू वर्क विद सच अ बिग क्रू एंड द कास्ट। पेस वॉज वेरी नॉर्मल, बट एक्चुअली खुशी का फर्स्ट टाइम था एंड मैं काफ़ी सरप्राइज थी कि वो बहुत जल्दी इन कंपेरिजन पिकअप कर रही थी, बिकॉज मैं एक्चुअली एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि वो इतनी क्विक रहेगी। आई थिंक बोथ ऑफ अस लाइक डिड इट लाइक इक्वली वेल, दे वर वेरी सपोर्टिव। मुझे फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द शूट मुझे मैसेजेस आ रहे थे फ्रॉम एवरीबडी चेकिंग इन के सब शूट ठीक चल रहा है, दे वर विशिंग मी गुड लक एंड एज यू कैन सी यहाँ पे सब प्रेजेंट है टू ऑब्वियसली सपोर्ट। इट वॉज अ लॉट ऑफ फन एक्चुअली, बिकॉज हम मैं जब कार्तिक के साथ शूट कर रही थी हम थ्रू आउट हंस रहे थे और कुछ करने के लिए नहीं था हमारे पास वहाँ पे, सो एवरी टेक दैट वी वर डूइंग हम बस हंसी रहे थे। आई थिंक हार्ड वर्किंग एंड फनी। वैलेंटाइन डे प्लान है कि मैं इस हाई आउट में टीचर के लिए लेके जाऊंगी। वी आर ईच अदर।
does Valentine. Yeah. मेरे कंट्रोल में होगा डेफिनेटली हो पाएगा बट ऑफ कोर्स हम एक राइट अपॉर्चुनिटी एंड एक राइट गाने के लिए वेट करेंगे डेफिनेटली समबडी दैट वांट्स टू पिच अस टुगेदर बट या डेफिनेटली हम एक्साइटेड है उसके लिए करेक्ट ऑफ कोर्स एज आई सेड अभी संकेत के बारे में भी मैं मानव के साथ भी ऑफ कोर्स डेफिनेटली काम करना चाहूंगी बिकॉज शूटिंग वाज amazing we were only laughing throughout so calm feel hi nahi hota hai so definitely of course I would be excited to do another project I don't think hum koi trip plan karne wale hain is baar because aapne dekha hoga ki hum bahut trips kar chuke hain so is time hum shayad ek acche se dinner pe jayenge aur bas grateful forever in awe of everything that you guys do for us from making edits to checking our updates from seeing our videos to following liking commenting sharing everything that you do I am forever grateful for that so thank you so much and I love you just a very very big thank you from both of us for supporting us yeah. for commenting things we're always like you know checking up on what people are commenting and so much love that we get so thank you so much आई थिंक वैलेंटाइंस डे पे मैं ये कहना चाहूँगी कि कपल्स तो साथ जाते ही हैं इस टाइम आप अपनी गर्लफ्रेंड्स या अपने बेस्ट फ्रेंड्स के साथ मनाओ यू कैन टेक योरसेल्फ टू डिनर व्हाई नॉट थैंक यू सो मच हाँ जी मैं वीडियो देख चुका हूँ इसके एंड मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया गाना बहुत बड़ा है बिकॉज मिक्का सर ने गाया एंड मैं बहुत ही जब मैं वीडियो देख रहा था मैं बहुत ज़्यादा खुश था बिकॉज आशना प्लस खुशी दोनों है उसमें एंड खुशी का फर्स्ट सॉन्ग है तो आई वॉज वेरी वेरी हैप्पी एंड लाइक वेरी वेरी प्राउड ऑफ देम कि एकदम से इतना बड़ा उनको स्टार्ट मिला किक मिली है दोनों को एंड वीडियो मैंने इतना अच्छा परफॉर्म किया है आशना तो मेरे को पता ही है बिकॉज मैंने उसके साथ वर्क किया हुआ है सो वेरी गुड परफॉर्मर एंड अ डांसर टू एंड खुशी का वो सरप्राइज की पहली वीडियो में लग ही नहीं रहा कि उसकी पहली वीडियो है शी हैज डन सच अ ग्रेट जॉब बहुत ही ज़्यादा क्लोज बिकॉज मैं इनको दो तीन साल से जानता हूँ आशना तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है एंड हम रोज़ चिल साथ में करते हैं सारे फ्रेंड्स एंड खुशी भी बहुत क्लोज है हमारे क्योंकि हम जब भी कुछ गैदर होते हैं तो हम सब साथ ही होते हैं तो दे आर लाइक फैमिली टू मी डेफिनेटली मैंने आशना के साथ म्यूजिक वीडियो भी फर्स्ट उसी के साथ आशना के साथ की थी एंड मेरा फर्स्ट कैलेंडर शूट जो अमित खन्ना सर के साथ था वो भी हमने साथ में किया तो मेरा लकीली हम दोनों एक दूसरे के लिए बहुत लकी हैं तो यार थैंक यू जिन्होंने भी वो प्यार दिया उस वीडियो को तो थैंक यू सो मच नहीं अभी तो मैं अपने आप पे वर्क कर रहा हूँ 2020 इज़ ऑल अबाउट मी ट्रांसफॉर्मिंग मी इन अ बेटर वर्जन तो मैं अभी अपने आप पे काम कर रहा हूँ जब रेडी हो जाऊँगा तो डेफिनेटली यू विल सी समथिंग सून वैलेंटाइन डे मोस्ट प्रॉब्ली मैं हमेशा अपनी मॉम के साथ ही मनाता हूँ बिकॉज शी इज़ माई वैलेंटाइन फॉर एवर अभी तो मैं उनके साथ ही बनाने का सोच रहा हूँ मोस्ट प्रॉब्ली आई गो टू माई होम I'm like very lucky कि मेरे को इतने बड़े बड़े लोगों के साथ मिलने का मौका मिल रहा है तो आदित्य सर इन्वाइटेड मैनी इन्फ्लुएंसर्स वहाँ पे एंड यू वॉन्टेड टू नो कि हम सबके रिव्यूज़ क्या हैं बिकॉज वी कीप ऑन ट्रैवलिंग टू डिफरेंट प्लेसेज तो यू वॉन्टेड टू नो कि कैसे हम महाराष्ट्र टूरिज्म को और प्रमोट कर सकते हैं एंड कैसे और चीज़ें कर सकते हैं जिससे कि लोग अट्रैक्ट हुए महाराष्ट्र की तरफ तो इट वॉज अ वेरी फन सेशन सर के साथ बहुत ही ज़्यादा बातें करने को मिली बहुत कुछ सीखने को मिला उनसे तो इट वॉज ग्रेट मीटिंग विद हिम एंड हमने भी अपने रिव्यूज़ बताए उनको कि क्या क्या हो सकता है और एंड ही इज़ वेरी कीन टू मीट अगेन सबको तो होपफुली दोबारा उनसे मिलेंगे एंड अपने रिव्यूज़ बताते रहेंगे उनको कि जहाँ भी उनको ज़रूरत पड़ेगी हम तो उनके लिए हमेशा वहाँ पे हैं थैंक यू थैंक यू जैसे मीका हमेशा बोलता है कि सारे उसकी नकल करते हैं इस बार मीका ने मेरी नकल की है गुजरात दिल लगी कुड़ी गुजराती के बाद उसने कुड़ी गुजरातनी जो है वो गाना गाया और खुशी और आशना दोनों ने अच्छा परफॉर्म किया है बहुत बहुत मुबारक
शुक्र उनके साथ है, तो गाना जो है वो डेफिनेटली हिट है और बहुत बहुत मुबारक। वेरी वेरी नाइस परफॉर्मेंस, क्योंकि एक अंदर से जो परफॉर्मेंस होती है ना, दिल की जो परफॉर्मेंस होती है, दिमाग से तो सब लोग परफॉर्म कर लेते हैं, जो दिल से परफॉर्मेंस होती है उसका अलग ही मज़ा होता है। सो आप देखना कि ये एक तो गुजरात है और एक मीका पंजाब है और एक यूपी है, साउथ इंडियन है, कट्टी हूं। बहुत बहुत मुबारक, थैंक यू। इस वाले गाने की एक मुंडा पंजाबी जिदन है शराबी, एक मुंडा पंजाबी जिदन है शराबी, उन्होंने लवी लवी आख दी दिल लगी कुड़ी, दिल लगी कुड़ी गुजरातनी। थैंक यू। हाँ जी बिल्कुल, मुझे बहुत ही अच्छा लगा, खुशी का और मुझे का ये गाना सुन के, और मैं आई फ्रॉम माई हर्ट, इट्स हर्टिएस्ट कंग्रेचुलेशन फ्रॉम माई साइड, और मैं पाखी जी को और खुशी जी को और हृदय जी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ। हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल, फर्स्ट गुजरात है बिल्कुल, और ऐसा लग ही नहीं रहा कि हमिका जी ने पहली बार गुजराती गाया, बिल्कुल बहुत अच्छा ये गाना, बहुत ही पार्टी एंथम है ये, एंड आई विश एंड आई होप कि दिस सॉन्ग विल डू वंडर्स फॉर ऑल ऑफ देम हु इन्वॉल्व इन दिस सॉन्ग। मेरा अभी मनमर्जिया में मैंने दो गाने इसमें गाए थे, इसमें से गाना है काला ना सफेद है, काला ना सफेद है इश्क दा रंग यारा ग्रे वाला शेड, हो इश्क नजरिया नजरिया बदले ने रोमांस दे तेवर, इश्क नजरिया नजरिया इश्क नजरिया गलती आज हो भी जान कदी सोहिया बोलन दी लोड़ नहीं सोना हो गए प्यार कभी। थैंक यू फॉर कमिंग हेयर, आई एम सो हैप्पी दैट आप लोग हमेशा मेरी जो भी फिल्में रही है उस वक्त आप लोग आते हैं, कवरेज करते हैं, और काफ़ी पॉजिटिव हमेशा मेरे बारे में लिखे हैं, मुझे कभी भी मीडिया ने लेट डाउन नहीं किया है, बहुत सपोर्ट दिया है, तो आई एम सो हैप्पी दैट आप सब लोग यहाँ पर आए और आज आशना और खुशी के लिए अपनी ब्लेसिंग्स भी दे रहे हैं, और एक पॉजिटिविटी मुझे नज़र आती है जब भी आप लोग जुड़ते हैं। थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट फॉर कमिंग। टू टेल यू फ्रेंकली, जब ये सवाल उठा कि ओके वी वॉन्ट टू डू समथिंग इन द मीडिया फील्ड, तो मेरा सबसे पहले ये सवाल था कि आपके अपने फैंस कलेक्ट करना या फैंस होना ये बहुत बड़ी बात है, इसके लिए भगवान की मेहर आपके साथ में होनी चाहिए कि आप में उस तरह की जो कला है उस प्लेटफॉर्म पे आप उसको लेके जाओ और लोगों के दिल में अपने लिए अपने टैलेंट पे जगह बनाओ। तो सबसे पहले तो आप लोग कुछ करके दिखाइए, फैंस इकट्ठा करके दिखाइए, तो मैं मानूं कि हाँ आप लोग उतनी मेहनत उतनी डेडिकेशन, क्योंकि हमारी ग्लैमर इंडस्ट्री दिखने में बड़ी ग्लैमरस है लेकिन इसके पीछे जितनी शिद्दत और जितना डेडिकेशन चाहिए वो आज मुझे लगता है यंगस्टर्स उतना ला पाएंगे नहीं ला पाएंगे, इस बात को लेकर हमेशा दुविधा रहते हैं, क्योंकि घर में हमेशा पैम्पर्ड होते हैं, घर के बाहर जाके जब प्रूफ करो तब लोहा मनवाए हो ये बात साबित होगी। एंड आई वॉज वेरी सरप्राइज जब कहीं ना कहीं शुरुआत में टिकटॉक फन और मस्ती के हिसाब से शुरू किया गया, उसका हमेशा एम रहा है कि शी वॉन्ट्स टू बी अ वेरी बिग ब्लॉगर, और वो ब्लॉगिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट रख रही थी, तो जब उसने टिकटॉक शुरू किया फ्रेंड्स हुए और काफ़ी अच्छा उनका ग्रुप हुआ, अच्छा कंटेंट क्रिएट करने लगी और लिखने लगी, तो चीज़ें समझ में आने लगी कि ओके उसको फिल्मिंग की समझ है, एडिटिंग की समझ है, उसको जो इंटरेस्ट है वो राइट डायरेक्शन में है, एंड देन आई स्टार्टेड लुकिंग आउट फॉर गुड अपॉर्चुनिटीज विच वुड रियली टेक हर ऑन अ डिफरेंट हाइट, एंड टू माई सरप्राइज पार्थिव जी की पार्थिव गोहिल जिनकी ये फिल्म है सोल सूत्रा प्रेजेंस बोलकेरी, इट इज़ अ गुजराती फिल्म, बट फॉर द फर्स्ट टाइम उन लोगों को ये था कि इस फिल्म में हम लोग कुछ एक पेपी नंबर रखना चाह रहे हैं जो कि मोर ऑफ हिंदी नोट पे होगा लेकिन पूरी गुजरात की होगी,
तो जब ये सोचा गया, मैंने देखा कि उनका सेटअप बहुत प्यारा था. मूवी में भी अगर देखेंगे तो उसमें मानसी पारिक जी है जो बहुत अच्छी परफॉर्मर रही है. उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्में जैसे उरी जैसी फिल्में की है और परफॉर्मेंस से प्रूव किया है. मल्हार ये गुजरात से बहुत ही टैलेंटेड परफॉर्मर एक्टर रहे हैं जिनका बहुत बड़ा नाम है. पार्थिव जी इन हिमसेल्फ ही हैज़ अ वेरी बिग नेम एज अ सिंगर. सो आई वॉज वेरी इम्प्रेस्ड विद द होल सेटअप एंड टू टॉप इट ऑल वी हैड द ओनली वन द ग्रेट सिंगर दैट वी हैव इज मीका सिंह, जिनके ये लिरिक्स भी है, जिनका ये गाना भी है और गाने में उनके बोल और सिंगिंग भी है. तो मैंने कहा ये तो सब सोने पे सुहागा वाला इक्वेशन हो गया है फॉर देम टू वेंचर ऑन टू सिल्वर स्क्रीन. एंड दैट्स हाउ वी वेंट अहेड विद द सॉन्ग एंड वेरी सून यू विल सी दैट ग्लिम्स ऑफ द सॉन्ग ऑल्सो. लेकिन मैं ज़रूर कहूँगी कि गुलकेरी का अभी जो फिल्म का वर्जन निकला हुआ है सॉन्ग का, वो आप लोग ज़रूर देखिएगा. ये फिल्म भी बहुत ही प्यारी है. इट्स ऑल अबाउट रिलेशनशिप्स एंड किस तरीके से एंगेजमेंट टू रिलेशनशिप में मतलब चेंजेस होते जाते हैं, शादी तक क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है और किस तरह से मनमुटाव होता है यंगस्टर्स में, पेरेंट्स किस तरह से मनाने की कोशिश करते हैं. तो एवरी फैमिली कैन रिलेट टू दिस फिल्म. इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट एंड आई रियली कॉन्ग्रेचुलेटेड देम दैट दे केम अप विद समथिंग लाइक दिस एज देयर फर्स्ट फिल्म. सो आई वॉज वेरी हैप्पी एंड आई थिंक देर कुड बी नो परफेक्ट ब्रेक दैन दिस बिकॉज आई थिंक विथ वीडियो एल्बम एंड यू लॉन्च यू गेट टू नो वेदर दे आर टैलेंटेड और नो. एंड आई थिंक एवरी एक्सप्रेशन ऑफ देयर्स टेल्स मी दैट आई एम श्योर दे विल डू सम नॉइज अबाउट themselves in the industry, and of course that will be possible with all your blessings. And I'm very happy and thankful that you all have come here aur aap logon ne apna waqt diya. Thank you so much. Thanks a lot. मुझे लगता है कि बच्चे अपने घर में ज़्यादा पैम्पर्ड रहते हैं. जब वो बाहर जाकर काम करते हैं और उसको सफ़र को वो अपनी टैलेंट पे, अपने हार्डवर्क पे करते हैं तो उसका मज़ा एक अलग होता है. सो आई वुड रियली वांट एनी पेरेंट जो भी मतलब बिजनेस अपना रखते हैं, वो अपने घर में बिजनेस जब करते हैं उनको बच्चों को पहले आप बाहर ग्राउंड लेवल से काम करने दीजिए. ओनली देन दे विल अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस एंड वैल्यू फॉर मनी. और मुझे लगता है कि उससे एक बेसिक ग्राउंडेड नेचर इंसान को समझ में आता है कि आपको कैसे शुरू करना है, कैसे सबसे प्यार से रहना है. ये चीज़ें मुझे लगता है जब आप बाहर जाते हो, लोगों से मिलते हो, तभी आपको समझ में आता है. तो मुझे लगता है ये उनके लिए परफेक्ट ब्रेक है और इससे बेटर चीज़ नहीं हो सकती है कि वो अपने टैलेंट पर जो करें. मुझे उसमें सबसे बड़ी खुशी होगी. Yes, I rediscovered myself as a singer with a song called Diamond Ring. हमने Beyond Music में काफ़ी हमारे talents हैं, तो we tried pitching one of our good friend संजीव चतुर्वेदी जी and अजय केसवानी जी, और उनके ये फिल्म में उनके basically in your album में ये गाना जा रहा था. And they really liked my voice because it was different and I started my journey as a singer. So yeah, I am nothing, I am no one. But with the love of everyone, always there is some kind of appreciation that I end up getting. ये मेरा अच्छे कर्म है, यही मैं कहूँगी. Thank you so much. वैलेंटाइन डे मैं नहीं सोचती हूँ कि सिर्फ लड़का और लड़की के लिए है. मुझे लगता है वैलेंटाइन डे एक माँ और बेटे के बीच में भी होता है, या माँ और बेटी के बीच में भी होता है. वैलेंटाइन डे उसके लिए होता है जिसको आप प्यार करते हैं. प्यार सिंबल हर एक पे जाता है. तो आई वुड जस्ट से दैट ऑल द सॉन्ग्स ऑफकोर्स दे डू रॉक, बट वैलेंटाइन डे इज़ अ वेरी गुड एक्सप्रेशन जहाँ पर आप अपने प्यार का सिर्फ इजहार करते हो. सो हैप्पी वैलेंटाइन डे टू एवरी वन, ऑल ऑफ यू. आशना और खुशी बहुत अच्छी लगी है सॉन्ग में, बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है. सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है. एंड वी ऑल आर सो प्राउड ऑफ यू. बहुत खुशी. अभी ऑडियो सेक्शन पर होगा. हार्डवर्किंग बहुत है दोनों.
छुप छुप के हार्वर्ड की।